नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर महेंद्र सिंह है। मैं वेटनरी डॉक्टर हूँ पेशे से और मैं विगत 30 वर्षों से पोल्ट्री इंडस्ट्री के साथ काम कर रहा हूँ। मैं अभी सेंट्रल इंडिया में फ्रीलांसर पोल्ट्री कंसल्टेंट हूँ। मेरा अपना खुद का भी पोल्ट्री फार्म है और मेरा अपना खुद का मार्केटिंग का बिजनेस है, जिसमें हम लोग एक वाटर सैनिटाइजर टैबलेट और पोल्ट्री फीड कॉन्सेंट्रेट का काम कर रहे हैं। हमारी फर्म मेगल एंटरप्राइजेस, जिसमें सन 2000 से हमने एफ्क्लोर नाम की वाटर सैनिटाइजर एंड डिसइंफेक्शन टैबलेट का काम चालू किया और वो टैबलेट इस समय हम लोग ऑल ओवर इंडिया में इंस्टीट्यूशनल सेल कर रहे हैं। बड़े ब्रीडर फार्म, लेयर फार्म एंड ब्रॉयलर फार्म में सप्लाई कर रहे हैं। साथ ही साथ हम इस टैबलेट को पास के कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि इस टैबलेट को हम किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि ब्रॉयलर फार्मिंग में आपको मालूम है कि बायोसिक्योरिटी का हमें विशेष ख्याल रखना पड़ता है। तो बायोसिक्योरिटी हम कैसे मेंटेन करेंगे और फार्म को कैसे डिसइंफेक्ट करेंगे और हम कम दवाइयों में कम खर्चे पर अच्छा से अच्छा ब्रॉयलर उत्पादन कैसे कर पाएंगे, इस वीडियो के माध्यम से आप ये देखेंगे। दूसरा क्या है कि इस टैबलेट को बेचने में सबसे ज़्यादा सपोर्ट मुझे अपने खुद के फार्म का मिला। मेरा अपना खुद का फार्म है 20,000 ब्रॉयलर बर्ड का, जहाँ पर हम लोग समय समय पर विभिन्न दवाइयों का और विभिन्न पोल्ट्री फार्मिंग के तौर तरीक़ों का रिसर्च एंड डेवलपमेंट करते रहते हैं। वहीं उसी फार्म पर हम लोगों को 2017 में ISO सर्टिफिकेशन भी मिला हुआ है। हम हमारे फार्म पे कम खर्चे में बिना दवाइयों के जो ब्रॉयलर फार्मिंग करते हैं, उसको हमने इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करी हुई है। देखिए, हम डिसइंफेक्शन की बात कर रहे हैं तो हमको अपने दिमाग में ये ध्यान रखना चाहिए कि हम बुरादे का भी डिसइंफेक्शन करें। बुरादे का डिसइंफेक्शन करने की इसलिए आवश्यकता है कि हमने जब लैब में बुरादे को टेस्ट किया तो हमने देखा कि बुरादा कहीं से भी मंगाया हो, जब भी हमने बुरादे को टेस्ट किया तो उसके अंदर हमको फंगस मिली और ये फंगस के जो स्पोर्स रहते हैं वो ही चिक्स को दिक्कत करते हैं और ब्रूडर निमोनिया वाली प्रॉब्लम हमारे फार्म पर आ जाती है। तो बुरादे को कैसे डिसइंफेक्ट करना है ये हम आपको प्रैक्टिकल तौर पर बताते हैं। हमने इसमें 50 किलो बुरादे में 50 ग्राम एफ्क्लोर ग्रेन्यूल डाला है और 500 ग्राम हमने इसमें बिना बुझा हुआ चूना डाला है। ये भी हमको विशेष तौर पे ध्यान देने वाली बात है कि मार्केट में 2 तरीके का चूना मिलता है। एक बिना बुझा हुआ चूना होता है जिसको कि हम कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं, और एक बुझा हुआ चूना होता है जिसको हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। 2 इंच हमको इसको बिछाना है और यदि हम इसको 2 इंच बिछा करके और इसके ऊपर जब हम चूजे छोड़ते हैं तो इसके ऊपर चूजा जो बीट करता है, तो इसमें चूँकि चूना मिक्स है तो चूना मिक्स होने की वजह से चूजा जो बीट करेगा उसमें जो नमी रहेगी उसको ये लीटर सोख लेगा और इसकी हम निरंतर गुड़ाई करते रहेंगे, डेली गुड़ाई करते रहेंगे तो ये हमेशा ड्राई बना रहेगा। और जब हम ड्राई बुरादे के ऊपर हम चूजे को पालेंगे तो जब वो रात में दाना पानी खा करके बैठेगा तो वो बहुत कंफर्ट फील करेगा और मुर्गा अच्छे से तैयार होगा। इस एप्लीकेशन में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि पहले दिन से जब हम चिक्स डालते हैं और चिक्स डालने की तैयारी में हम जब बुरादे को डिसइंफेक्ट करते हैं, बुरादे में हम एफ्क्लोर ग्रेन्यूल मिलाते हैं और जब चूना मिलाते हैं और लगातार हम उसको रैकिंग करते रहते हैं, तो देखिए तो माल निकलने के बाद, मुर्गे बेचने के बाद में लीटर की कंडीशन क्या रहती है। लीटर जो है एकदम ड्राई रहेगा, लीटर में कहीं भी आपको मॉइस्चर नहीं दिखेगा। दूसरी चीज़ क्या है कि हम जो रेगुलरली हम पानी में जो हम एफ्क्लोर डाल रहे हैं, एफ्क्लोर की टैबलेट जो हम पानी में डाल रहे हैं, तो बर्ड की जो इंटेस्टाइन है उसमें कहीं से कहीं इकोलाई नहीं मिलती, उसमें एंट्राइटिस नहीं मिलती, जिसकी वजह से बर्ड लूज ड्रॉपिंग नहीं करती। और यही लीटर देखकर आपको ये समझ में आएगा कि लूज ड्रॉपिंग नहीं होने की वजह से लीटर इतना शानदार निकल रहा है। देखिए, जब आपका माल बिक जाता है, माल बिकने के बाद में शेड का बुरादा जब हम बाहर फेंक देते हैं, बुरादा फेंकने के बाद में हमको शेड की धुलाई करनी पड़ती है। तो अभी हमने जो देखा, हमने ये जो धुलाई करी है, वो धुलाई करने के बाद में शेड को हम प्रॉपरली डिसइंफेक्ट करेंगे। शेड को डिसइंफेक्ट करने के लिए
हम एफ क्लोर ग्रेन्यूल के साथ में वॉशिंग पाउडर मिलाएंगे। जैसे अपना 500 ग्राम हमने एफ क्लोर ग्रेन्यूल ले लिया और उसमें 2.5 किलो के करीब हम वॉशिंग पाउडर मिलाकर पूरे शेड में हम छिड़काव कर देते हैं और उसके बाद 6 घंटे का गैप देते हैं। उसके बाद में फाइनल धुलाई करते हैं। देखिए, हम एफ क्लोर ग्रेन्यूल का एक बहुत अच्छा इस्तेमाल बता रहे हैं आपको कि एफ क्लोर ग्रेन्यूल से हम फार्म के बर्तनों को, बाकी की इक्विपमेंट को हम कैसे डिसइंफेक्शन कर सकते हैं। देखिए, ये ग्रेन्यूल है, ये हमने 100 लीटर पानी लिया हुआ। 100 लीटर पानी में हम 50 ग्राम ग्रेन्यूल डालेंगे। 50 ग्राम यदि हम इसमें ग्रेन्यूल डाल देते हैं तो ये 500 ppm का पानी बन जाता है। इसमें हम कोई भी चीज़ डालेंगे और निकालेंगे तो वो चीज़ डिसइंफेक्ट हो जाएगी। मतलब उस चीज़ के सतह पर कोई भी बैक्टीरिया, वायरस और फंगस होगा तो वो उसमें से ख़त्म हो जाएगा। इसको करने के बाद में ये जो पानी बचता है, इस पानी को आप फार्म के प्रीमाइसेस पर स्प्रे कर सकते हैं।